من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان بڑی رحمتوں والا ہے قسم ہے ان گھوڑوں کی جو ہانپتے ہوئے دوڑتے ہیں پھر قسم ہے ان گھوڑوں کی جن کی ٹاپوں سے چنگاریاں نکلتی ہیں پھر قسم ہے ان گھوڑوں کی جو صبح کے وقت شبخون مارتے ہیں پھر وہ لوگ اڑاتے ہیں اپنے پیروں سے دھوپ گرد و غبار کو پھر وہ دشمنوں کے درمیان گھس جاتے ہیں بے شک انسان اپنے پروردگار کا بڑا ناشکرا ہے اور بے شک وہ اس بات پر خود گواہ بھی ہے اور بے شک وہ مال کی محبت میں بہت سخت ہے کیا پس وہ جانتا نہیں ہے کہ جب نکالے جائیں گے قبروں سے وہ ساری چیزیں جو اس میں ہیں اور حاصل کر لی جائیں گی وہ ساری ظاہر کر دی جائیں گی وہ ساری چیزیں جو سینوں میں ہیں بے شک ان کا پروردگار اس دن ان کے ساتھ جو کچھ ہے اس سے پوری طرح باخبر ہے یہ سورۃ العادیات ہے نزول کے اعتبار سے مکی ہے اس میں 11 آیتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے اپنی زندگی کے 40 سال آپ نے مکہ مکرمہ میں جب گزارے اور عمر مبارک 40 سال ہو گئی تو اللہ پاک نے آپ کو نبوت و رسالت سے سرفراز فرمایا اور مکہ مکرمہ میں رہتے ہوئے آپ کی ذمہ داری یہ تھی کہ لوگوں کو ایمان کا پیغام دے ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ کی طرف لوگوں کو بلائیں مشرکین مکہ شرک و بت پرستی میں مبتلا تھے کعبے کے متعلق آتا ہے کہ جو توحید کا گھر تھا اس میں 360 بت رکھے گئے تھے ہر دن کے لیے ایک الگ معبود تھا بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ ہر کام کے لیے الگ الگ تھا اللہ کے گھر کو جو توحید کا گھر تھا اسے بتوں سے بھر کر کے شرک کی آماجگاہ بنا دیا گیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف ایک بات کی ذمہ داری مکے میں رہتے ہوئے دی گئی تھی کہ آپ لوگوں کو توحید کی طرف بلائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آتا ہے کہ مکے کی گلیوں میں مکے کے بازاروں میں اور مختلف تہواروں پر جو میلے خاص طور پر لگا کرتے تھے آپ ان میں تشریف لے جاتے اور لوگوں کو ایک پیغام دیتے کہ یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے لا الہ الا اللہ صرف کہنا نہیں تھا
मुशरिकीन मक्का समझते थे कि हमसे ये चाहा जा रहा है कि बुत परस्ती छोड़ दें, शिर्क करना छोड़ दें और अपनी तमाम तर जरूरतें सिर्फ एक अल्लाह अल्लाह से मांगे और कारसाज हकीकी उसी को समझे। आप कहते थे ऐ लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह कहो कामयाब हो जाओगे। ऐसा मोड़ भी आया कि अबू जहल वगैरह ने आपके पीछे उबाश नौजवानों को लगा दिया और लोग आपके पीछे ये कहते हुए फिरते थे कि ये आदमी दीवाना और पागल है, इसकी बात मत सुनो, ये आदमी दीवाना और पागल है, इसकी बात मत सुनो। और यही बात पूरे अरब में फैला दी गई थी। किसी ने आपको जादूगर कहा, किसी ने आपको काहिन कहा, किसी ने आपको और भी इल्जामात दे करके लोगों के दरमियान मुतारफ कराया। बाद के हालात बताते हैं कि जिन लोगों को इन बातों से मुतासिर किया गया था अल्लाह ने उनके दिल में बात डाली, यार ये सुनी सुनाई बातों पर कब तक हम चलते रहेंगे। अल्लाह ने हमको भी सूझबूझ दी है, हम खुद चल करके देखते हैं ना कि क्या है। कुछ कबीलों के सरदारों के मुताल्लिक आता है कि जब वो मक्का उमरे के लिए आए तो मक्के के लोगों ने उनको मक्के के बाहर ही रोक करके समझा दिया कि हमारे यहां एक दीवाना, एक पागल है, एक काहिन है जो इस तरह की बात कहता है कि लोग उससे मुतासिर होकर के बाप दादा का दीन छोड़ देते, उसकी बातों में जादू है, तुम उनकी बात मत सुनना। वक्ती तौर पर उसके दिल में ये बात आई कि भाई अपने को होशियार रहना चाहिए, एहतियात करना चाहिए, कान में रुई डाल ली कि कहीं से बात ही अपने कान में ना आए। आ करके अल्लाह के घर का तवाफ किया, दौरान तवाफ उसके दिल में अल्लाह ने यह बात डाली। अल्लाह जब हिदायत देना चाहता है तो दिल की हालत बदल देता है। अल्लाह ने दिल में यह बात डाली कि यार मैं भी कैसा आदमी हूं, अल्लाह ने मुझे सूझबूझ दी है, मैं अपने कबीले का सरदार हूं, मैं इनकी बातों में आकर के कान के अंदर रुई डाल लिया। अगर ये बात लोगों को मालूम पड़ेगी और मेरे कबीले के लोगों को मालूम पड़ेगी तो लोग मुझको ही दीवाना कहेंगे, बेवकूफ कहेंगे। इस ख्याल का दिल में आना था जो मिन जानिबिल्ला था तो कानों से रुई निकाल करके फेंक दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहने काबा मताफ में कुरान करीम की तिलावत कर रहे थे, ये तवाफ कर रहा था, तवाफ करते करते उसके कानों में कुरान करीम की आयात की तिलावत की आवाज पहुंची तो वो अरबी जुबान का जानने वाला था, कुरान करीम की आयात को सुन करके कुरान करीम को जो मफहूम उसको समझना था उसने समझा, रुक गया कि ये तो कितनी अच्छी बात है, कौन कह रहा है। रुका, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान करीम की तिलावत कर रहे थे तो ये खड़ा होकर के सुनता रहा। कुरान करीम के अल्फाज दिल में उतर गए, अल्लाह ने दिल की हालत बदल दी, इस्लाम कबूल कर लिया। तो मक्के के ये हालात थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का हुक्म था कि आप मक्के में सिर्फ तौहीद की दावत दें। आप हर जगह यही कहते थे, या अय्युहन्नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, ऐ लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह कहो कामयाब हो जाओगे। जिनके हिस्से में कामयाबी लिखी थी अल्लाह ने उनको हिदायत की दौलत दी, वो ईमान ले आए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत और सोबत इख्तियार की और अल्लाह पाक ने उनको वो मकाम अता किया जो मकामे सहाबियत है, मकामे सहाबियत है। एक शख्स जो ईमान की हालत में
अल्लाह के नबी को देख ले वो सहाबी है, अल्लाह के नबी की बात को सुन ले वो सहाबी है, एक लम्हे के लिए आपकी मजलिस में शरीक हो जाए वो सहाबी है। जिनके हिस्से में अल्लाह ने कामयाबी लिखी थी उन्होंने हुजूर के दस्ते हक परस्त पर ईमान कबूल किया, आपकी रिफाकत इख्तियार की, अल्लाह ने उनको वो मकाम दिया कि पूरी दुनिया के इंसान मिल करके अपनी इबादतों के साथ, रियाजतों के साथ, नेकियों और अजर सवाब के साथ एक सहाबी का मुकाबला नहीं कर सकते। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सहाबा में से किसी ने एक मुट्ठी जौ अल्लाह के रास्ते में सदका किया, अल्लाह के रास्ते में खर्च किया, बाद में आने वाले उहुद पहाड़ के बराबर सोना सदका करेंगे तो उनको वो अजर सवाब नहीं मिलेगा। उहुद पहाड़ के मुतालिक आता है कि 1 किलोमीटर चौड़ा है और 3.5 किलोमीटर लंबा है, और पहाड़ कितना ऊंचा होता है आपको पता है। अगर कोई शख्स कयामत तक इतना सोना अल्लाह के रास्ते में खर्च करे, अल्लाह के रास्ते में सदका दे, वो सवाब नहीं मिलेगा जो एक सहाबी को अल्लाह ताला एक मुट्ठी जौ सदका करने पर दे। हुजूर की बात थी, कह लोगों ला इलाहा इल्लल्लाह कहो कामयाब हो जाओगे, जिन्होंने इस बात को कबूल किया अल्लाह ने उनको कामयाब कर दिया। ये सूरत मक्की है, मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई। अल्लाह पाक हांफते हुए दौड़ने वाले घोड़ों की कसम खा रहे हैं, और मैंने पीछे ये बात कही है कि अल्लाह खालिक है, मालिक है। जाहिर बात है वो कसम किसी भी चीज की खाएगा तो वो अल्लाह की मखलूक होगी, लेकिन जिन चीजों की अल्लाह पाक कसम खाते हैं उनकी अपनी एक अहमियत और उनका एक मकाम है। घोड़े जो है वो आलाए जिहाद हैं, और कयामत तक अल्लाह ने इनको आलाए जिहाद बनाया है। आज भी दुनिया भर की फौजों के पास तमाम तर हथियारात होने के बावजूद घोड़े उनके पास रहते हैं। अल्लाह ने घोड़े को बनाया ही ऐसा है, घोड़े की अल्लाह पाक ने कसम खाई, कसम है उन घोड़ों की जो हांफते हुए दौड़ते, फिर दौड़ते हुए अपने पैरों की ठोकरों से जब वो पत्थर पर जाते हैं तो चिंगारियां उड़ाते हैं, पैरों में नाल लगी होती है आग लोहे की, और वो जब पत्थर की चट्टान पर पड़ती है उनकी टाप तो उससे चिंगारी निकलती। फल मुगीरात सुबह, फिर धावा बोलने वाले, शब खून मारने वाले सुबह सुबह के वक्त उन घोड़ों की अल्लाह ने कसम खाई, कसम खाई है, और कसम खा करके कहा फासर न बिही नकान, फिर इसी के साथ ये घोड़े जो गर्द गुबार उड़ाते हैं फिर उसी के दरमियान दुश्मन की फौज में घुस जाते हैं। जब गर्द गुबार मिट्टी से उठता है तो दिखाई नहीं देता बराबर, उसी का फायदा उठा करके ये घोड़े सामने वाली फौजों में घुस जाते हैं। अब जाहिर बात है घोड़ों की कसम खाई गई है, लेकिन दर हकीकत ये काम करने वाले वो लोग होते हैं, वो फौजी होते हैं जो घोड़े की पीठ पर बैठे होते हैं। अल्लाह पाक ने घोड़ों की और घोड़ों की सिफात की कसम खा करके फरमाया इन्नल इंसाना लिरब्बिही लकनूद, के बेशक इंसान अपने परवरदिगार के लिए बड़ा नाशुक्रा है, बड़ा नाशुक्रा है। अल्लाह ताला की आता करदा नेमतों पर अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता, जबकि हदीस पाक में आता है कि आदमी अल्लाह की नेमतों को बरते इस्तेमाल करे और उस पर अल्लाह का शुक्र अदा कर दे, अल्लाह ताला इस नेमत का हिसाब नहीं लेगा, इस नेमत का हिसाब नहीं लेगा।
अल्लाह की हम्द और तारीफ कर देना और अल्लाह का शुक्र अदा कर देना उन नेमतों के हिसाब और किताब से इंसान को बरी कर देता है। हम कपड़ा पहने अल्हम्दुलिल्लाह कहें, हम खाना खाएं अल्हम्दुलिल्लाह कहें, हम पानी पिए अल्हम्दुलिल्लाह कहें, हम सवारी पर सवार हों अल्हम्दुलिल्लाह कहें, दुनिया भर की नेमतें जो अल्लाह ने हमें अता की हैं उनको इस्तेमाल करें और अल्हम्दुलिल्लाह कह दें तो उस नेमत का अल्लाह पाक हिसाब नहीं लेंगे। लेकिन इंसान बड़ा नाशुक्र है, नेमतों को इस्तेमाल भी करता है, बरतता भी है, और शुक्र अदा करना तो दूर की बात है, रोना रोता रहता है। अल्लाह ताला ने कसम खा करके ये बात कही है कि बेशक इंसान अपने परवरदिगार का बड़ा नाशुक्र है, वइन्नहु अला ज़ालिका लशहीद, और वो खुद ही इस बात पर गवाह भी है। आदमी जब जायजा लेता है, अपने हालात को देखता है, तो उसका दिल कहता है, उसका जमीर कहता है कि तू अल्लाह का नाशुक्र है, अल्लाह ने इतनी नेमत दी उसके बाद भी तू अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता। इंसान बनाया, ईमान की दौलत दी, नबियों के सरदार का उम्मती बनाया, बेशुमार नेमतें दी, उसके बाद भी हम अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। अल्लाह चाहता तो हमें कुत्ता बना सकता था, जानवर की शक्ल में पैदा कर सकता था, या इंसान बनाता ईमान नहीं देता तो हम कहीं शिर्क खाने और बुत खानों में पड़े होते। तो अल्लाह ने हमें ईमान दिया, इस्लाम दिया, कुरान करीम दिया, आखिरी नबी अपना महबूब नबी अता किया, तो कदम कदम पर हमें अल्लाह का शुक्रगुजार होना चाहिए। लेकिन हम होते नहीं। अल्लाह पाक ने कसम खा करके कही कि बेशक इंसान अपने परवरदिगार का बड़ा नाशुक्र है और इस नाशुक्री पर खुद गवाह भी है, वइन्नहु लिहुब्बिल खैर लशदीद, और माल की मोहब्बत में बहुत ज्यादा शदीद है। बुख्ल में और लालच में इंसान बहुत मजबूत है, लालची है, हरीस भी है, लालची भी है। अफला यालमु इजा बुअसिरा मा फिल कुबूर, अल्लाह पाक फरमाते हैं क्या इंसान इस बात को नहीं जानता कि कब्रों में जो कुछ है जब उसे निकाल दिया जाएगा तो क्या इस बात को वो जानता नहीं। जमीन में जितनी चीजें हैं एक वक्त आएगा जमीन उसको उगल देगी, बाहर निकाल देगी। जैसा पिछले दर्स से कुरान में गुजरा, वहुस्सिला माफिस सुदूर, और इसी तरह इंसानों के सीनों में जितने राज हैं अल्लाह सबको जाहिर कर देगा, कोई बात ढकी छुपी नहीं रहेगी। और उस दिन उनका परवरदिगार उनके तमाम कामों से पूरी तरह बाखबर होगा, अल्लाह ताला किसी चीज से गाफिल नहीं होगा। ये चंद बातें अल्लाह पाक ने कसम खा करके कही। अब हमारी जिम्मेदारी है कि हम हर नेमत के बरतने पर अल्लाह का शुक्र अदा करें, और जितने भी हमसे जाने अनजाने में गुनाह हो गए हम उस पर अल्लाह से सच्ची पक्की तौबा करें, ताकि कल कयामत के दिन अल्लाह की बारगाह में तीन अदालतें लगेगी। पहली अदालत नेमतों की होगी, दूसरी अदालत बंदों के हुकूक की होगी, और तीसरी अदालत अल्लाह के हक की होगी। जितनी नेमतें अल्लाह ने हमको दी हैं कल कयामत के दिन उन नेमतों के मुतालिक हमसे पूछा जाएगा। सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, हमसे पूछा जाएगा हर नेमत के बारे में, सवाल और जवाब होगा। अगर हम सवाल और जवाब से और हिसाब और किताब से बचना चाहते हैं तो हर नेमत के इस्तेमाल पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, हमें उस नेमत का हिसाब नहीं देना पड़ेगा। वरना हम अल्लाह की एक नेमत का भी हिसाब नहीं दे सकते। पानी है, अगर पानी ना हो आप जी लोगे? अल्लाह ने हर जानदार की जिंदगी पानी पर रखी है, एक पानी का हिसाब हम नहीं दे सकते।
अल्लाह की अनगिनत नेमतों का हिसाब कहां से देंगे। इसलिए हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए और इस नियत के साथ कि अल्लाह आपने बेशुमार नेमतें दी, हम आपके शुक्रगुजार हैं। इसी तरह कयामत के दिन जब नेमतों की अदालत लगेगी और हमारे जिम्मे नेमतें जो हैं हमने अल्लाह का शुक्र अदा नहीं किया, हमें हिसाब देना पड़ेगा। हर नेमत के बदले में नेकी ली जाएगी, हर नेमत के बदले में। आज दुनिया में अल्लाह सब मुफ्त में दे रहे, लेकिन कल कयामत के दिन तमाम नेमतों के बदले में हमसे नेमत नेकियां ली जाएंगी। हुजूर ने फरमाया कि ऐसे लोग भी होंगे कि नेमतों का हिसाब व किताब देंगे, सारी नेकी खत्म हो जाएगी। कुछ ऐसे लोग होंगे कि नेमतों के हिसाब व किताब के बाद बंदों के जो हुकूक होंगे उस अदालत में आएंगे, तो नेकियां वहां खत्म हो जाएंगी लोगों के हुकूक के बदले में देने से। हुजूर ने पूछा था कि बताओ मेरी उम्मत में मुफलिस शख्स कौन है। सहाबे किराम ने कहा कि अल्लाह के रसूल, जिसके पास घर ना हो, जिसके पास सवारी ना हो, जिसके पास माल ना हो। तो हुजूर ने फरमाया कि नहीं, मेरी उम्मत का मुफलिस आदमी वो है जो कल कयामत के दिन नेकियों के अंबार लेके आएगा, पहाड़ों की तरह नेकियां लेकर के आएगा, लेकिन दुनिया में उसने लोगों के हुकूक जाय किए होंगे। हर हकदार अपने हक को वसूल करने के लिए आएगा तो उसको जो है उस हक के बकदर नेकियां दे दी जाएंगी। एक वक्त आएगा लोगों का हक बाकी रह जाएगा, नेकियां खत्म हो जाएंगी। हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत का मुफलिस आदमी ये। अल्लाह ताला हम तमाम की हिफाजत फरमाए। इसलिए हर नेमत पर अल्लाह का शुक्र हो और सुबह शाम रात सोते वक्त अल्लाह ताला से दो रकात नमाज पढ़ करके अल्लाह ताला की बारगाह में तौबा व इस्तिग़फ़ार करके अल्लाह की शुक्रगुजारी के साथ कि अल्लाह जितनी नेमतें आपने मुझे दी उन तमाम नेमतों के मिलने पर मैं आपका शुक्रगुजार हूं। तो जितना खाया पिया खर्चा किया इस्तेमाल किया सब का हिसाब व किताब खत्म हो जाएगा और कल कयामत के दिन मैदान महशर में अल्लाह ताला हर एक के मुतालिक पूरी तरह बाखबर होगा, कोई नेकी और कोई बदी छुपी नहीं रहेगी। दिलों के राज तक अल्लाह बाहर निकाल देगा। लोग देखेंगे दुनिया में ये इसके सीने के राज ये थे। इसलिए अल्लाह ताला हम तमाम की हिफाजत फरमाए और कल कयामत के दिन मुफलिस होने से अल्लाह हमारी हिफाजत करे। जब नमाज में नियत बांधते हैं तो हाथों को किस तरह रखें। हाथों को आदमी इस तरह रखे, हथेली पर हथेली और नाफ के नीचे हाथ बांधे। अजान से पहले भी कोई दुआ पढ़ते हैं, अजान से पहले कोई दुआ नहीं, अजान के बाद की दुआ है अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति तामा, और हरेक को पढ़ना चाहिए। इसमें एक है अल्लाहुम्मा बअसहु मकामन महमूदा कि अल्लाह हमारे आका जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम महमूद अता फरमा। हुजूर फरमाते हैं ये वो मकाम है जो अल्लाह ताला अपने तमाम बंदों में से सिर्फ एक बंदे को देगा और मुझे उम्मीद है कि वो बंदा मैं रहूंगा। हुजूर ने अपने लिए लोगों से दुआ करवाई है कि आप दुआ करो कि अल्लाह मुझे मकाम महमूद अता करे। नमाज में कायदे में उंगलियों को किस तरह रखे, तहियात पढ़ने के बाद हाथों को नॉर्मल तरीके से रखना चाहिए, ना मिलाना चाहिए ना फैलाना चाहिए। हाथ नॉर्मल कैसे रहता है ऐसे हाथ रखेंगे। दुनिया में अल्लाह ताला ने तीन मर्तबा वक्त तो रोक दिया था क्या, और अगर हाँ तो कब ये वाकया पेश आया था, इस तरह की कोई बात हदीस पाक में मिलती नहीं। रुकू से उठने के बाद और दोनों सजदों के दरमियान कौन सी दुआ है। रुकू से उठने के बाद जब हम समी अल्लाह लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द कहते हैं तो हमें दुआ पढ़नी चाहिए हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे थे,
नमाज खत्म होने के बाद हुजूर ने पूछा कि तुम में से कौन आदमी है जिसने रुकू से उठने के बाद हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी पढ़ा है। अब जिसने पढ़ा था वो नीचे हो गया ऐसे कि कुछ गलती तो नहीं हो गई। तो हुजूर ने हौसला दिया और फरमाया कि कोई गलत बात नहीं है, मैंने ये देखा कि जब ये दुआ पढ़ी गई तो फरिश्तों की एक जमात लपक करके आई इस दुआ को अल्लाह की बारगाह में ले जाने के लिए। तो रुकू से उठने के बाद हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी पढ़ना चाहिए। इसी तरह पहले सजदे को उठने के बाद जब आदमी बैठा है तो उस वक्त उसे अल्लाहुम्मा फिरली वरहमनी वआफिनी वहदिनी वरजुकनी पढ़ना चाहिए। लेकिन हमारी मस्जिदों में ना इमाम इसका एहतमाम करता है और ना मुसल्ली। इमाम तो बसा औकात उठ के बैठता है, मुसल्ली बैठने भी नहीं पाते, वो सजदे में चला जाता है। ये नमाज का तरीका गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जैद ने फैज को बहुत ज्यादा परेशान किया, फैज ने खुदकुशी कर ली, तो जैद कातिल है क्या? दुनिया में तो वो कातिल नहीं कहलाएगा, लेकिन उसने ऐसे हालात पैदा किए कि एक शख्स ने खुदकुशी कर ली, कल कयामत के दिन अल्लाह हिसाब लेगा। भाई अपनी बहन का हिस्सा लेकर बैठा था और बहुत जमाना गुजरने के बाद देने आया तो बहन बोल रही है कि अब मुझे दुनिया में नहीं चाहिए, कयामत के दिन लूं। जाहिर बात है जब जरूरत थी, मांगा जा रहा था तो दे देना था। और मुस्तहब अमल यह है कि किसी का इंतकाल हो उसको दफन करके आओ, घर बैठ करके मीरास तकसीम करो। लेकिन हमारे यहां ऐसा होता नहीं है, बजाय इसके अच्छा समझने के लोग बुरा समझते हैं और ऐसा बोलते हैं जैसे अब्बा के मरे का इंतजार करत रहा। तो जो लोगों के हक ले करके बैठे रहते हैं ये गुनाहे कबीरा के मुर्तकिब हैं। मीरास जल्दी से जल्दी तकसीम कर देना चाहिए। बाज लोगों ने अपनी बहनों को हिस्सा दिया तो बहन ने कहा कि जब दांत था तो चने नहीं थे और अब चने मिले हैं तो दांत नहीं है, इसीलिए बहन ने कहा कि अब मैं नहीं लूंगी, वहां देना। समझ में आएगा? फैज ने जैद को तोहफा दिया, अब फैज तोहफा वापस मांग रहा है और जैद नहीं दे रहा है, क्या करे? मांगने पर दे देना चाहिए? अगर मांगने पर नहीं देगा तो कयामत के दिन पकड़ है क्या? हदीस पाक में आता है कि अगर कोई आदमी अपना सदका किया हुआ माल वापस मांगे, अपना दिया हुआ माल जो किसी को तोहफे में दिया था वापस मांगे, तो ऐसा है जैसे कुत्ता जो खा लेता है फिर आ करके किसी जगह मट्टी खोद करके उगल देता है जब उसको खाना ज्यादा मिलता है, कह कर देता है और उसको मिट्टी से ढांक देता है, फिर जिस दिन उसको खाना नहीं मिलता वो आकर खोद करके वो निकाल करके खाता है। हुजूर ने वापस मांगने वाले को इससे तशबीह दी और फुकहा ने लिखा है कि इसका रास्ता बंद करने का तरीका यह है कि किसी ने आपको कोई तोहफा दिया तो आप भी कुछ दे दो, चाहे बराबर का हो, चाहे उससे अच्छा हो, चाहे उससे कमतर हो, मगर तोहफा दिया है तुम भी तोहफा दे दो, अब उसको मांगने का हक नहीं। इख्तलाफ, नफरत और हसद एक ही चीज है क्या? नहीं,
तीनों अलग अलग। हसद कहते हैं कि अल्लाह ताला अपने बंदों में से किसी को नेमत दे और कोई शख्स इस पर जले कि इसके पास अच्छा घर क्यों है, अच्छा कपड़ा क्यों है, अच्छी सवारी क्यों है, यानी अल्लाह के फैसले पर उसको एतराज है और वो जलन में मुब्तला है, उसको हसद कहते हैं। नफरत कहते हैं किसी से दिली तौर पर दूरी इख्तियार करना, उसको बुरा समझते हुए, इसको नफरत कहते हैं। और इख्तलाफ कहते हैं कि एक आदमी की बात कुछ और है, आपकी बात कुछ और है, ये इख्तलाफ है। अक्सर वुजू करने के बाद री खारिज, री आने लगती है और जब तक री खारिज ना हो तो पेट में शदीद दर्द होता है, वुजू करने के बाद फिर होने लगता है, ऐसे औकात में क्या करना चाहिए? आप इलाज करवाओ, कोई बहुत मुश्किल बड़ी बीमारी नहीं है, पेट खराब है इसकी वजह से ये बात होती है। अगर फजर की नमाज में आंख ना खुले तो क्या जान बूझ कर नमाज छोड़ने वालों में शुमार होगा? होगा। सुबह बंबई जाना हो तो आंख खुलती ना। आदमी दुनियावी कोई काम हो, अहम काम हो तो आंख खुल जाती, तो नमाज के लिए क्यों नहीं खुलती? अपने उठने का इंतजाम करके सोना चाहिए, वरना नमाज कजा करने वालों का गुनाह होगा। मेरी सगी खाला ने उसके लड़के, यानी कि मेरे खालाजाद भाई, उसके वास्ते मेरी बेटी को निकाह के लिए मांगा है, तो क्या यह रिश्ता हो सकता है? हो सकता है। एक दो बहनें हैं, एक का लड़का है, एक की लड़की है, निकाह हो सकता है, तो इनकी औलाद का भी हो सकता है। मेरे चचा और बाबा लोग मेरे वालिद का हक मार कर बैठे, उनके पास जाओ तो बहाना बनाते हैं और बात को पूरी नहीं करते, जबकि हमारे घर का हिस्सा हो चुका है, ऐसे में क्या करना चाहिए? अल्लाह से दुआ भी करो और पंचों को भी लगाओ। किसी ने पूछा है कि सगा बेटा घर से नाराज होकर चला गया तो उसका दोस्त घर आकर के उसकी अम्मा को बोलने लगा, तू मुझको बेटा बना ले। उसने बना लिया। जब जाने वाले को मालूम पड़ा तो वो वापस आया और आकर बोलता है, इसको घर से निकाल, तो माँ बोलती है, मैं इसको बेटा बना ली, अब कैसे घर से निकालूं? तो ये पूछ रहे, शरीयत में ऐसा है क्या? बेटा बनाने से कोई हकीकी बेटा नहीं बनता, वो गैर महरम है, गैर महरम रहेगा। उस खातून के लिए जायज नहीं है कि उसको अपने घर में रखे। अगर दुनियावी तालीम देने वाला उस्ताज फोहश कलामी करे तो उसका अदब करना चाहिए या नहीं? करना चाहिए, लेकिन करीब नहीं जाना चाहिए, ऐसे लोगों से दूरी इख्तियार करें और फोहश कलामी का उसको गुनाह होगा। अगर किसी शख्स की दौलत मशकूक हो तो उसकी दावत पर जाना जायज है या नहीं? नहीं जाना चाहिए। एक रोटी दो रोटी अपने खाते हलाल और गैर मशकूक खाने का, जिसके बारे में अपने को पता हो कि इसकी कमाई हराम है या इसकी कमाई मशकूक है, तो आप जाओ सलाम करो, तोहफा देना हो दे दो, हाजिरी लगाओ और वापस आ जाओ, खाना मत खाओ। अबू उबैदा के क्या माना है? अबू उबैदा के माना उबैदा का बाप, जैसे हुजूर की कुन्नियत अबुल कासिम, कासिम का बाप।
عصر کی نماز اہل حدیث مسجد میں 4 بجے کی ہے تو ہم لوگ 4 بجے ان کی جماعت میں نماز شریک ہو سکتے ہیں, ہو سکتے ہیں اور نماز ہو جائے گی. پیسہ لے کر ووٹ دینا جائز ہے ناجائز ہے؟ ووٹ شہادت ہے, گواہی ہے, اس کا بیچنا جائز نہیں ہے. ووٹ اسے دینا چاہیے جس کے متعلق اطمینان ہو کہ ہم اسے ووٹ دیں گے تو یہ غلط کام نہیں کرے گا, ناجائز کام نہیں کرے گا, اور یہ اہل ہے اس بات کا جس بات کے لیے یہ ووٹ مانگ رہا ہے تو ہی ووٹ دینا چاہیے. ورنہ جن کو آپ نے ووٹ دی ہے اگر آپ کی ووٹ سے وہ عہدے پر آ جاتے ہیں تو جو ظلم کریں گے اس کے گناہ میں آپ شریک ہوں گے, جتنے گناہ کریں گے ان گناہوں میں آپ شریک ہوں گے. پیسہ کسی اور پارٹی سے لیا ہے اور ووٹ کسی اور پارٹی کو دے رہا ہے, کیا یہ جائز ہے؟ ظاہر بات ہے کہ اگر آپ نے کسی سے پیسہ لیا ہے اور وعدہ کیا ہے کہ آپ کو ووٹ دوں گا, آپ اسے ووٹ نہیں دے رہے ہیں تو آپ وعدہ خلافی کر رہے ہیں. اور بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جو لوگ پیسہ دے رہے ہیں اگر اپنے ان کا پیسہ نہ لیں تو وہ یہ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ اپنے کو ووٹ نہیں دے گا, بعد میں پھر وہ لوگ پریشان کرتے رہتے, ہمیشہ کے لیے دشمنی ہو جاتی, تو آپ ان سے پیسہ لے لو لیکن ووٹ جن کو دینا ہے آپ ان کو ووٹ دو. اور یہ پیسہ کسی بہانے سے ان کو واپس کر دو, آج واپس کرو, ایک مہینے کے بعد واپس کرو, یا پوسٹ سے آپ ان کے گھر منی آرڈر کر دو. آسان طریقہ ہے پیسہ واپس کرنے کا. کام کرنے کے لیے ہم نے کسی امیدوار سے پیسہ لیا ہے تو کیا اسی کو ووٹ دینا ضروری ہے؟ ضروری نہیں ہے. آپ نے محنت کرنے کا پیسہ لیا ہے, ووٹ دینے کا نہیں لیا, کام کرنے کا پیسہ لیا ہے, آپ کام کرو اور ووٹ جس کو دینا ہے آپ اس کو ووٹ دو. آپ کے لیے اگر پیسہ لے کر آپ ووٹ دے رہے ہو تو آپ گنہگار رہو گے, منہ میں سے اگر لقمہ گر جائے تو اسے اٹھا کر کھا سکتے ہیں, کھا سکتے ہیں اور کھا لینا چاہیے. دسترخوان اسی لیے بچھایا جاتا ہے کہ اگر ہمارے ہاتھ سے یا منہ سے کچھ گر جائے تو اسے اٹھا کر کھا سکیں.